ऑफ द मदर एंड सन को जब भी हमारा गला खराब होता है, जिसके कि कई रीज़न हो सकते हैं, जैसे कि सर्दी का मौसम, पोल्यूशन, डस्ट से एलर्जी, या फिर कुछ ऐसा खाना पीना जो हमें सूट नहीं किया और हमें खांसी हो गई, या किसी और तरीके की कोई प्रॉब्लम जो गले से रिलेटेड हो, तो मैं आज उसके बारे में कुछ ऐसी चीज़ें बता रही हूँ जो थोड़ी खांसी होने पर मैंने ट्रीटमेंट लिया। इसलिए आप भी वो देखिए, क्योंकि ये ट्राई एंड टेस्टेड है। कोई भी अगर इनको नहीं आजमाना चाहता तो उसकी मर्जी है। तो इसके लिए सबसे पहले तो मैंने गर्म पानी पीना शुरू कर दिया, और उस दौरान थोड़ा ज़्यादा गर्म पानी भी पिया रुक रुक कर, ताकि गले में तरावट रहे। उसके बाद मैंने एक चीज़ जो कि दवाई के तौर पे खाई, वो है ये ऑनलाइन आप मंगा सकते हो। इसको खाने का पूरा तरीका, इसकी डोजेस क्या क्या लेनी है, यहाँ सब मेंशन है, लेकिन इसके अंदर जो है वो दूसरी लैंग्वेज में लिखा हुआ है। तो लेकिन अगर मंगाया जाए तो यहाँ पूरा इंग्लिश में भी लिखा हुआ है, और इसके क्या क्या बेनिफिट हैं वो भी यहाँ पर सब कुछ मेंशन किया हुआ है। मैं इसको ऑनलाइन नहीं मंगाती, भैरवी मेरे लिए लेकर आती है, इसलिए मैं इसका लिंक आपको नहीं दे पाऊंगी। तो ये मैंने किस तरीके से खाया, तो जो भी एडल्ट लोग, मेरी एज वाले लोग हैं, वो तो एटलीस्ट उससे गाइडेंस ले सकते हैं कि इसको किस तरीके से खा रहा है। तो पहले वही आपके साथ में शेयर कर देती हूँ। जब भी गला खराब हो तो थोड़ी थोड़ी देर में कुछ ना कुछ गले से हमें पास करते रहना चाहिए, बेशक वो हल्का गुनगुना पानी हो, ताकि गले में तरावट बनी रहे और वहाँ पर नमी रहे। ये वाली वो दवाई है जो मैं आपको बता रही हूँ। इसको काटेंगे और उसके बाद हम इसको यूज़ करेंगे। चाहे तो इसमें अगर हम हाथ से ही काटना चाहें, जैसे ट्रैवलिंग में है, तो वो भी कर सकते हैं। और इसकी शक्ल किस तरीके की है वो मैं आपको दिखा देती हूँ। ये इस तरीके की आती है, और अगर डायरेक्ट इसको इस ट्यूब से ही हमें खाना है तो वो भी खा सकते हैं। और इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, मीठा टेस्ट होता है, जैसे कोई हनी और बादाम का तेल इसमें डाला है, ऐसी खुशबू आती है। ये मेडिसिन तो चलो विदेशी है, कोई बात नहीं, लेकिन आजकल हर चीज़ ऑनलाइन मिल जाती है। इसके साथ में एक और अपने देश में मिलने वाली भी इसी तरीके की रेडी टू यूज़ मेडिसिन आपके साथ शेयर करती हूँ, जो कि मैंने कोविड के टाइम स्टार्ट की थी लेनी, और फिर वो मेरे घर के मेडिसिन बॉक्स में परमानेंट ऐड हो गई है, क्योंकि उसको हम कहीं भी अपने साथ रख सकते हैं और यूज़ करना बहुत आसान है, जैसे कि ये वाली। लेकिन उसको दिखाने से पहले मैंने एक ये स्टीम वेपोराइजर भी मंगाया है, तो जरा इसको भी आपको दिखा दूँ, ताकि आप भी अगर चाहो तो इस तरीके का या मिलता जुलता मंगवा के अपने घर में रख सकते हो, क्योंकि ये काफ़ी सस्ता है। ये है 499 रुपीज़ का, और ये वन टाइम इन्वेस्टमेंट होती है। ये ख़राब तो होगा नहीं, क्योंकि हमारा गला खराब हमेशा तो रहने वाला है नहीं, कभी कभी होगा, तो इसको फैमिली का कोई भी मेंबर यूज़ कर सकता है। इस तरीके का आइटम है ये, और एक इसके साथ ये मिला है। तो ये तो समझ आ रहा है कि इस तरीके से इसको हम लगाएंगे, क्योंकि कोविड के टाइम से मुझे समझ आ गया कि ये मास्क किस तरीके से यूज़ किए जाते हैं। और यहाँ पर लिखा है सावधान, रिमोट खोलने से पहले पावर आउटलेट से प्लग निकालें। अच्छा, इसमें लिखा हुआ है कि जब भी इसको हटाना है तो पहले ये जो प्लग इन करेंगे, पहले उसको आउट करें, फिर इसको हाथ लगाएं। ऑब्वियस है ये गर्म भी होगा, इसमें कहीं से पानी भी डलेगा।
इस तरीके का इसका मैकेनिज्म है। ये एक बोल टाइप का है, ग्लास टाइप का है, नीचे इसमें जाली बनी हुई है। ये जाली किस लिए है पता नहीं, शायद बैलेंस बनाने के लिए होगी, क्योंकि जाली के और इस ग्लास के बीच में हल्का सा गैप दिखाई दे रहा है। देखें क्या यहाँ से भी खुलता है? नहीं, यहाँ से नहीं खुल रहा है ये। तो ये है मेनली, यहाँ पर इसमें होल बने हुए हैं, यहाँ इसमें होल बने हुए हैं। तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, इसको इसमें लगाएंगे और इसमें जो ये स्पेस समझ आ ही रहा है, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, ऐसे फिट कर देंगे और ऐसे करके इसमें स्टीम हम ले सकते हैं। और स्टीम लेने के बाद हाइजीन के लिए इसको वॉश कर सकते हैं, इसीलिए ये अलग होने वाला इन्होंने शायद बनाया होगा। तो इस तरीके का आइटम हमको घर में एक रखना चाहिए। अगर गला जल्दी जल्दी खराब होता है या नहीं भी होता, तो इस तरीके के आइटम हमें हमारे मेडिसिन एरिया जो भी घर में है तो ज़रूर रखना चाहिए। अब मैं आपको वो वाली जो मैं बता रही हूँ, हमारे देश में मिलने वाली एक रेडी टू यूज़ मेडिसिन है, वो बना के दिखाती हूँ और उसका टेस्ट भी आपको बताती हूँ कि किस तरीके का वो फ्लेवर है। यही है वो चाय जो मैं आपको दिखाती हूँ। ये मैंने अभी डाला है, आपने देखा है। इस तरीके के पाउच ऑनलाइन मंगाए जा सकते हैं। ये 15 पाउच का, 25 पाउच का, 50 पाउच और फिर पता नहीं कितनी सारी पैकिंग का एक इस तरीके का पैकेट आता है। जितने ज़्यादा पाउच हम मंगाएंगे उतनी इसकी पैकिंग बाहर से बहुत खूबसूरत वाली होती है, जिसमें ये ब्रांड का नाम लिखा होता है। ये है समाहान, शायद बहुत सारे लोग इसको जानते भी हों, क्योंकि कोविड के बाद ये सारी मेडिसिन्स बहुत नोन मेडिसिन्स की लिस्ट में आ गई हैं। 100% नेचुरल है ये। और इसको खोलने के लिए जो मैंने आपको बताया कि ट्रैवलिंग में भी ले जाना आसान है, क्योंकि इसको खोलना है तो यहाँ पर निशान बना हुआ है ओपनिंग का, यहाँ से आराम से इसको खोल सकता है, कोई सीजर नहीं चाहिए। क्योंकि कभी कभी इस तरीके की पैकिंग वाली चीजें खुलती नहीं है। ये नमकीन चिप्स के पैकेट नहीं है जिसमें बीच में जॉइंट होता है, वो तो वहां से खोलने बड़े आसान होते हैं। तो इसीलिए शायद इसमें ये चीज बनाई गई है। यहाँ मार्क दिया है कि यहाँ से इसको हम खोल सकते हैं आराम से। और उसके अलावा इसको दिन में 2 बार 3 बार जितना पीना चाहें पी सकते हैं। और इसमें जो भी चीजें पड़ी हैं वो इसके ऊपर फोटो में है। लौंग, इलायची, काली मिर्च, हल्दी और सूखा अदरक वगैरह वगैरह जो भी अपने हमारे हर्ब्स होते हैं, हर्ब्स वैसे हर्बली कही जाती हैं, तो वो सारी चीजें इसके अंदर हैं। बाकी आप जरूर इसको मंगा के रख लीजिए, क्योंकि ये कोई नुकसान नहीं देता है और इसको स्वाद के लिए वैसे भी दिन में 1 बार कोई भी इंसान पी सकता है। तो अगर आपको ये सारी चीजें पसंद आई हैं, मेरी आजमाई हुई सारी रेमेडीज कहिए या प्रोडक्ट मंगाना कहिए, जो कि हमें गला खराब होते हुए बहुत हेल्प करता है उसको ठीक करने में, तो इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए ताकि और भी लोग ये चीजें जान सकें। तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। फिर मिलती हूँ अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग एंड बाय बाय।